कहीं दर्द कर रहा है? यहाँ दर्द कर रहा जोर से बोले करो। अच्छा भाई हाँ। नहीं दर्द करत नहीं है कहीं? नहीं कमर में? कमरों में नहीं ये भी नहीं है? नहीं हाथों में भी नहीं है? हाथों में नहीं घुटनों में भी नहीं है? खत्म। अच्छा लगा? हाँ कब से बीमार थी? अरे 6 महीना होगा सर 6 महीने हो गए। तो बॉडी में कमर में दर्द तो बहुत टाइम से रहता हुआ। हाँ कमर में दर्द कब से था बताती है? कमर का तो 6 महीना हुए अच्छा चलो 6 महीने हुए, तुम जल्दी आ गई। तो ये धीरे धीरे कब से बोलने लगी? ये धीरे धीरे का ये ऐसे 1 महीने से सर्वाइकल से? हाँ 1 महीने आप कुछ आवाज निकल, कुछ अच्छी लगी आवाज? हाँ ये डॉक्टर साहब ने ये सुन रही सुन है। नहीं है, ये पैरालाइज हो जाता तुम्हारा आधा हिस्सा। अच्छा और क्या? हाँ और जब भी तो आवाज जा रही तुम्हारी, हाँ हाँ आवाज जा रही और ये पैर चला जाता है। एक पैर में भी तो दर्द आ रहा होगा उसमें, इस वाले में दर्द आया था नहीं? नहीं अच्छा ये यहीं से यहाँ तक सुन कर दिया पूरा? हाँ बस ये इतने यस सर। जब कन्हों नहीं सुना था हाँ। यह तो इसकी कुछ क्षमता बढ़ी है सुनने की? हाँ सुना था अच्छा झूठ मत बोलियो, नहीं, झूठ माँ नहीं। तुम्हारी? नहीं मैं झूठ बोला हाँ, सही है। झूठ बोला इनकी माँ तो हमारी भी हो। हाँ सही है सही है? हाँ तो खुश हो हमारे इलाज हमारा से? बेटा भी है अच्छा अच्छा हाँ हाँ खुश हो हमारे इलाज से? और इलाज अच्छा है? हाँ अच्छा इलाज ये है। और बेटे को दुआ दोगे खूब? हाँ दुआ दे जब वो दिया उन्होंने अच्छा, दिया ठीक। जब तक जियो इन बेटे को दुआ देना, ठीक है? हाँ, हाँ। हाँ तुम्हारी दुआ बहुत लगेगी। सही है हमारे लिए दुआ करोगी? हाँ हैं? दुआ करना चाह जमाना जब मर और दूध फूल से लेना फंदा रहा हो, हाँ, ठीक। तो दुआ से खूब पैसा कौड़ी से बस ठीक हाँ, और क्या नाम है, तुम कभी भी आ जाना जब तुम्हें लगे मेरी तबीयत खराब हो रही है, कभी भी आना। ठीक, ठीक है? ठीक। ले लिया करना, ठीक है? ठीक। आप हमारे इलाज से खुश हैं? जी बिल्कुल, इनको आराम मिल बहुत जाए, बढ़िया। इनको आराम मिल हमारे जाए। सामने कोई प्रॉब्लम नहीं बता रही, हाँ। आधा हिस्सा जा रहा था।